कुछ टाइम लगेगा, तब तक इसका एस्पेक्ट हम लोग देख लेते हैं। इसमें हम लोग को मिल जाता है 6.44 इंच का डिस्प्ले और 625 स्नैपड्रैगन के साथ 5300 mAh की बैटरी, और ये ड्यूअल स्टीरियो स्पीकर है। इसकी हम लोग आवाज़ की क्वालिटी चेक करेंगे बाद में। इसमें ऊपर में आईआर ब्लास्टर भी दिया हुआ है। और ये 4GB 32GB इंटरनल वाला वेरिएंट है। इसके दो वेरिएंट आते हैं, 4GB 64GB और 4GB 32GB। ये हो गया। इसके साथ कुछ मी के टिपिकल आते हैं जो सॉफ्टवेयर वो है। ये है इसका पूरा UI। हम लोग कुछ कैमरे शॉट्स देख लेते हैं। कैमरा क्वालिटी काफ़ी अच्छी है इसकी। फ्रंट कैमरा देखते हैं। फ्रंट कैमरा इसका ठीक ठाक है, एवरेज। थैंक यू गाइड इस वीडियो को देखने के लिए। और भी हम लोग आपको इसके बारे में कोई डिटेल चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और इस वीडियो को शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।